Hello students, I welcome you all on this online learning platform. So right from today, so we are going to start a new series that is based on competitive exam preparation. So in this series we will cover various exam questions which are related with general aptitudes, which include reasoning, logical reasoning and non-reasoning questions. And so as you are aware about that कि जिस तरह बहुत सारे जड़े एग्जाम दे आर इन द पाइपलाइन लाइक पीपीएससी एग्जाम एसएससी आईबीपीएस बैंकिंग एग्जाम एंड अपार्ट फ्रॉम दैट सम पोस्ट ग्रेजुएशन एग्जाम लाइक यूजीसी एनसीएसआईआर नेट एग्जाम जिन्हां दे विच जड़े आ ए रीजनिंग लॉजिकल एंड जनरल एप्टीट्यूड दे जड़े क्वेश्चन आ सो दे आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस एग्जाम्स एंड स्टूडेंट हैव टू स्पेंड some time if they want to crack this exam seriously. So my today's topic is based on dice question. So jis tarah ki mainu laga ki jede a wale question hage a which comes in the exam related with the dice, so student have some confusion, so they get confused. So based on that I have chosen some tips and tricks ki how you can do these type of questions. And basically you all are aware about dice ki jis tarah apan gharan de vich jehdi a ludo khelde ha, so ludo khedan de layi jehda apan dice use karde ha. So dice is a cube which is having number from 1 to 6 and sometimes the questions so they are based on some standardized question or open-ended questions. So I will discuss कि मैं किस तरह के जड़े क्वेश्चन आ कंपीटिटिव एग्जाम दे विच आंदे आ. आई हैव टेकन सम ऑफ द क्वेश्चंस फ्रॉम द प्रीवियस कंपीटिटिव एग्जाम प्रैप एंड उहदे बारे आपां गल करांगे. नो व्हाट इज़ डाइस. सो डाइस जिहड़ा आ सो जनरली देयर आर टू टाइप्स ऑफ डाइस जिहड़ियां, वन इज़ ऑर्डनरी डाइस एंड अदर इज़ स्टैंडर्ड डाइस. On how you can differentiate between ordinary dice and standard dice. So like if you read this first line, in an ordinary dice, so I will use some pen, like, so in this type of dice the sum of opposite side is not 7, but the sum of two adjacent sides, that is equal to 7. कि जेडे ऑपोजिट साइड्स हैगियां आ इस डाइस दे विच उन्हां दा जेड़ा सम आ दैट इज़ नॉट इक्वल टू 7 एंड द एडजेसेंट साइड्स उन्हां दा जेड़ा सम आ दैट इज़ इक्वल टू 7. सो इफ यू लुक एट दिस फिगर, सो इस फिगर दे विच सानू तीन जेड़े फेस आ डाइस दे देख रहे आ, सो विच इज़ शोइंग 3, 5 एंड 4. एंड हुण कोई दो एडजेसेंट जे फेसिस आपां इहनां दे विचों कंसीडर कर लईए, जे ते उहनां दा जिहड़ा सम आ उह 7 जे हो रिहा आ ते उस जिहड़ा डाइस आ उहनूं आपां की कहांगे, दैट इज़ द एग्जाम्पल ऑफ ऑर्डनरी डाइस. सो इफ यू लुक एट दिस, जिस तरह साडे कोल इत्थे एक 4 नंबर शो हो रिहा आ, एक 3 नंबर शो हो रिहा आ. सो इफ वी कंसीडर 4 प्लस 3, सो इहनां दा जिहड़ा एडजेसेंट साइड्स हैगियां आ इहनां दा जिहड़ा सम आ that is equal to some 7. So this is the example of ordinary dice. So is tarah je jehdiyan agge apan examples karange ode vich tusi you can easily differentiate what is ordinary dice and what is a standard dice. Now if you look at this picture, so that is the example of standard dice. Now standard dice de vich ki hai, standard dice jehda hai ordinary dice ton opposite hunda hai. So us case de vich ki hai ki sum of opposite side that is equal to 7 and jada adjacent sides da jada sum a that is never equal to 7. theek hai na, ode vich opposite side da jada sum a o 7 de barabar hunda aya, jad ki ordinary de vich adjacent side da jada sum a o 7 de barabar hunda aya. hun je tusi is picture nu dhyan de naal dekho, so is case de vich sade kol 3 sides sanu dikh rahiyan which include 1, 4 and 5. जे मैं इन्हां दे विचों किसी दो दा जे मैं टोटल करदा आं, सो फॉर एग्जाम्पल इफ आई इनकलूड 5 प्लस 1, सो दैट इज़ इक्वल टू 6, सो विच इज़ नॉट इक्वल टू 7. ठीक है ना. सो इस तरह ही 5 ते 4 दा जिहड़ा जोड़ आ दैट इज़ इक्वल टू 9 एंड इट इज़ नॉट इक्वल टू 7. ठीक है. एंड सिमिलरली
For third case, 4 plus 5, that is also equal to 5 and it is not equal to 7. So, इस केस दे विच की है कि जिड़ा adjacent sides आ, उन्ना दा जिड़ा sum आ, उस 7 दे बराबर नहीं आ रहा, ठीक है ना? So, this is the example of standard dice. So, तुसी figure देख के clearly दास सकते हैं कि whether it is an example of ordinary dice or it is an example of standard dice. हुन standard dice दे विच तानू एक गाल दी जड़ी चीज़ आओ दे बारे ध्यान देना पड़ेगा कि साढ़े कोल जिहड़ा एक का उहदे ऑपोजिट हमेशा छे हुंदा है एंड जिहड़ा फाइव आ जां जिहड़ा टू आ उहदे ऑपोजिट जिहड़ा दैट इज़ इक्वल टू टू फाइव दे ऑपोजिट टू होएगा एंड सिमिलरली जिहड़ा थ्री आ उहदे ऑपोजिट हमेशा चार हुंदा है सो दिस यू नीड टू रिमैंबर सो एक दे ऑपोजिट हमेशा छे हुंदा है दो दे ऑपोजिट हमेशा पांच हुंदा है ते तीन दे ऑपोजिट हमेशा चार हुंदा है एंड जे तुसी इन्हां नूं जोड़ करके देखो छे प्लस एक दैट इज इक्वल टू सैवन छे ऑपोजिट जिहड़ियां साइड्स आ उन्हां दा जिहड़ा जोड़ आ उह सत्त दे बराबर है सिमिलरली फाइव प्लस टू दैट इज इक्वल टू सैवन एंड थ्री प्लस फोर दैट इज इक्वल टू सैवन सो दो तरह के जिहड़े डाइस आई होप कि तुहानू दोवां दे विच जिहड़ा है नाउ यू कैन ईजली डिफरेंशिएट बिटवीन दीज टू टाइप्स ऑफ डाइस एंड हुण दो जां तीन तरह के जिहड़े रूल हैगे आ उहदे बारे आपां गल करांगे कि ओह रूल्स नूं असीं फॉलो करके कोई भी जिहड़ा डाइस दा क्वेश्चन जिहड़ा साडे एग्जाम दे विच आंदा है उहनूं आपां ईजली सॉल्व कर सकते हैं नाउ वट इज़ रूल वन रूल वन सेज इफ टू साइड्स ऑफ क्यूब्स आर कॉमन कि सानू कोई भी जिहड़े क्यूब आ साडे क्वेश्चन दे विच जिन्ने भी सानू क्यूब दित्ते होणगे आपां उहनां क्यूब्स वल ध्यान नाल देखणा आ जे कोई भी दो साइडां जिहड़ियां आ उहनां दे विच कॉमन है सो कॉमन दा मतलब की आ कि सेम नंबर जिहड़े आ दोनों क्यूब्स दे विच जे प्रेजेंट हैगे आ दैन द रिमेनिंग टू विल बी ऑपोजिट ऑफ ईच साइड सो जिहड़ी तीसरी जिहड़ी आ जिहड़ी कॉमन नहीं हैगी आ उह इक दूसरे दे ऑपोजिट होएगी नाउ इफ यू लुक एट दिस फिगर सो इस केस दे विच सानू तीन चार ते पांच दिता होया है फेस इस क्यूब दे सो सैकेंड क्यूब दे विच जिहड़ा सानू फेस नज़र आ रहा है दैट इज़ वन फाइव एंड फोर हुण इस केस दे विच तुसी ध्यान नाल देखो कि चार जिहड़ा नंबर आ उह सानू इधर भी देख रहा है ते चार नंबर जिहड़ा सानू इधर भी देख रहा है सिमिलरली नंबर फाइव इट इज़ विजिबल इन फस्ट क्यूब एंड नंबर फाइव इट इज़ विजिबल इन सैकेंड क्यूब सो चार ते पांच जिहड़े नंबर आ वो दोनों डाइस दे विच जिहड़े आ वो कॉमन हैगे आ हुण तीसरा जिहड़ा नंबर आ वो सानू किहड़ा दिख रहा आ सो इधर सानू तीन दिख रहा आ और इधर सानू एक दिख रहा आ सो इहदा मतलब की आ कि जिहड़ा तीसरा नंबर आ विच इज़ नॉट कॉमन वो दो आपस दे विच हमेशा ओपोजिट होणगे सो वट डज़ इट मीन जिहड़ा वन इज़ ओपोजिट ऑफ थ्री कि उस क्यूब दे विच जिहड़ा आ वो वन जिहड़ा आ वो थ्री दे ओपोजिट होएगा सो दिस इज़ रूल नंबर वन कि कोई भी दो जिहड़े नंबर आ सानू जिहड़े दो डाइसां दे विच देख रहे आ जे वो दो कॉमन हैगे आ ते तीसरा जिहड़ा नंबर आ वो जे कॉमन नहीं आ ते वो जिहड़े आपस दे विच ओपोजिट होणगे सो सैकेंड रूल की आप हम जो गल करिए हूँ जे एक डिजिट जिहड़ा आ कॉमन सो पिछले रूल दे विच आपां देखिया सी कि जे ते दो जिहड़े फेसिस आ वो कॉमन हैगे आ ते उहदे बारे आपां गल कीती सी हुण रूल सैकेंड की कहिंदा है इफ वन साइड ऑफ डाइस इज़ कॉमन कि जे एक साइड जिहड़ी आ वो कॉमन आ ते फिर आपां इदां दीआं प्रॉब्लम्स नूं किस तरह कैलकुलेट करना है नाउ इफ यू लुक एट दिस फिगर सो इस केस दे विच सानू दो चार ते एक नज़र आ रहा है दूसरे क्यू डाइस दे विच सानू दो तीन ते छे नज़र आ रहा है सो इन्हां दोवां दे विच कीड़ी डिजिट कॉमन है सो दो इधर भी हैगा दो इधर भी हैगा सो टू इज़ कॉमन इन बोथ द डाइस हुण एक गल दा तुसी ध्यान देखना आ कि जिहड़ा नंबर जिहड़ा सानू कॉमन आ उस पॉइंट तों तुसी शुरू करके क्लॉकवाइज रोटेट करना शुरू कर देना सो आई कंसिडर फ्रॉम टू आई रोटेट टू टू वन एंड दैन फ्रॉम वन टू फोर
सो इनू मैं किस तरह लिख लांगा, टू वन एंड फोर। हुण इस तरह ही इधर दो जिहड़ा कॉमन आ, दो तो मैं क्लॉकवाइज रोटेट करांगा, दो तीन एंड तीन तो छे। सो हाउ आई विल राइट इट, टू थ्री एंड सिक्स। हुण इस केस दे विच तुसी देखोगे कि जिहड़े चार जिहड़ा आ उह हमेशा छे दे ओपोजिट लाई करेगा, एंड वन जिहड़ा आ उह हमेशा तीन दे ओपोजिट लाई करेगा। सो पांच नंबर दो दो जिहड़ा आ दिस इज़ आवर कॉमन नंबर। हुण जे तुसी ध्यान दे नाल देखो मैं की कह रहा कि जिहड़ा चार आ उह हमेशा छे दे ओपोजिट होएगा, तीन जिहड़ा आ उह हमेशा एक दे ओपोजिट होएगा। हुण तीसरा नंबर किहड़ा रह गया इहदे च, असी एक भी नोट कर लिया, दो भी काउंट कर लिया, तीन भी काउंट कर लिया, चार भी काउंट कर लिया, छे भी काउंट कर लिया, सो रह किहड़ा गया पांच। सो पांच नंबर जिहड़ा आ उह हमेशा जिहड़ा कॉमन डिजिट आ उहदे ओपोजिट होएगा। सो पांच जिहड़ा आ हमेशा वो दो दे ओपोजिट होएगा। सो इस तरह दी जिहड़ियां प्रॉब्लम आ वो तुसी इस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं कि किहड़ा डिजिट जिहड़ा आ किहदे ओपोजिट होएगा। सो आई होप कि तुहानू समझ आ गई होएगी, बाकी जो आप क्वेश्चनस करांगे फिर तुहानू ये होर क्लीयर हो जाएगा। सो रूल नंबर थ्री, सो इदां दे क्वेश्चन जिहड़े आ बहुत रेयर आते हैं, बट तुसी इस गल दे विच ध्यान देना कि जदों सानू कोई भी जिहड़ा दो तरह के डाइस दिते आ, जे कोई भी जिहड़ा उन्हां दा फेस कॉमन नहीं है, सो उस केस दे विच तुसी सब तो पहले देखना आ कि वो जिहड़े डाइस आ वैदर इट इज़ ए स्टैंडर्ड डाइस और इट इज़ ए जनरल डाइस। जे तो वह स्टैंडर्ड डाइस हैगे आ, सो उस केस दे विच सानू पता आ कि स्टैंडर्ड डाइस दे विच वन इज़ आलवेज ऑपोजिट टू सिक्स, टू इज ऑलवेज ऑपोजिट टू फाइव एंड थ्री इज ऑलवेज ऑपोजिट टू फोर। सो दिस इज़ द कंडीशन फॉर स्टैंडर्ड डाइस, क्योंकि उन्होंने जेडे ऑपोजिट एंडस का जोड़ा जोड़ आ दैट इज़ ऑलवेज इक्वल टू सैवन। सो एक प्लस छे सत्त आ रहा, पाँच प्लस दो भी सत्त आ रहा, तीन प्लस चार भी एक सत्त आ रहा। दूसरा जे जनरल डाइस हैगा आ उस केस दे विच, उस केस दे विच तुसी देखोगे कि दो तीन पांच जिहड़ा आ वो किहड़े एंडस दे ओपोजिट होएगा, दैट इज़ एक चार ते छे दे। सो ये गल दी जिहड़ी तुसी ध्यान लैके तुसी इदां दीआं प्रॉब्लम्स भी जिहड़ीआं उहनूं ईजली कैलकुलेट कर सकते हैं। हुण कई वारी तुसी देखिआ होणा कि साडे कोल डाइस नाल रिलेटड क्वेश्चन नहीं आंदे, बट ओपन एंडड डाइस जिहड़ा हुंदा आ कि जे आपां उस पेज नू इट इज़ मेड अप ऑफ ए पेपर, जे आपां उहनूं पेपर नू फोल्ड कर दीए ते असी जे उहनूं डाइस बनाना होए ते सानूं ओपन डाइस क्वेश्चन भी कई बार आ जाते हैं। सो इदां दे जिहड़े क्वेश्चन आ उहनां आपां किहड़ी ट्रिक दे नाल कैलकुलेट कर सकते हैं। सो इहदे विच तुसीं देखोगे कि फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज़ ए पेपर मेड डाइस, मैं जदों इहनूं फोल्ड करांगा तो एक डाइस बन जाएगा, डाइस की शेप ले लेगा। सो इहदे विच जिहड़ा वन आ उह हमेशा तीन दे ओपोजिट होएगा, एक डिजिट छड देना आपां विच्चों। फॉर एग्जाम्पल एक तो बाद दो आ रहा, दो तो बाद तीन आ रहा, मैं दो नूं छड्डता, एक जिहड़ा आ उह हमेशा तीन दे ओपोजिट होएगा। थोड़ा मैं पेन दूसरा ले लैना। हुण इस केस दे विच की है कि जिहड़ा दो आ उह किहदे ओपोजिट आ, उह चार दे ओपोजिट होएगा। सो इह जिहड़ा डाइस बनेगा उहदे ओपोजिट एंड किहड़े होणगे, एक दे ओपोजिट तीन होएगा, दो दे ओपोजिट चार होएगा, तीसरा जिहड़ा आ पांच। सो पांच दे ओपोजिट जिहड़ा किहड़ा एंड होएगा, दैट इज़ इक्वल टू छे। सो इदां दे क्वेश्चन तुसी जिहड़े आ उहनूं इस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं कि एक जिहड़ा विच्चों छड के उहदे नाल दा जिहड़ा आ दैट विल बी इट्स ओपोजिट एंड। ठीक है, सो लेट अस ट्राई सम क्वेश्चन रिलेटड विद दिस। सो फॉर एग्जाम्पल जे सानू इदां दा क्वेश्चन आ गया,
असी कैलकुलेट करना है कि केड़े केड़े ओपोजिट एंड होंगे। सो फॉर एग्जाम्पल ये की है कि एक दे ओपोजिट केड़ा होएगा, तो थोड़ा डार्क पेन मैं ले लेना। सो एक दे ओपोजिट जेड़ा होएगा वो पांच होएगा, तीन दे ओपोजिट छे होएगा, दो दे ओपोजिट चार होएगा। एंड इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन फॉर एग्जाम्पल एक दे ओपोजिट चार होएगा, तीन दे ओपोजिट पांच होएगा। हुण तीसरा एक ही रह गया, दो ते छे रह गए, वह दोनों ही आपस दे विच ओपोजिट होणगे, इट इज़ क्वाइट ऑबवियस। ठीक है, सो दो ते छे जिहड़े आ वो आपस दे विच, जिन्हां नूं आपां आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, वो आपस दे विच ओपोजिट एंड दे विच होणगे। सो इस तरह इफ यू लुक एट दिस पिक्चर, सो दो दे ओपोजिट एक छड के चार होएगा, तीन दे ओपोजिट पांच होएगा, एंड एक दे ओपोजिट जिहड़े बाकी दो रह गए वो आपस दे विच ओपोजिट एंड दे उत्ते होंगे। सो इन दिस क्वेश्चन एक दे ओपोजिट तीन है, चार दे ओपोजिट एक छड के छे है, बाकी केड़े केड़े रह गए दो, दो दे ओपोजिट की होएगा पांच होएगा। सो इन दिस क्वेश्चन एक दे ओपोजिट चार होएगा, तीन दे ओपोजिट छे होएगा, बाकी केड़े रह गए दो, दो दे ओपोजिट पांच होएगा। सो एक दे ओपोजिट चार, तीन दे ओपोजिट छे एंड दो दे ओपोजिट पांच होएगा। सो आई होप कि तुहानू अज दा जिहड़ा लैक्चर आ वो समझ आ गया होएगा। सो इहदे विच आपां डिस्कस किया कि डाइस जिहड़े आ वो किन्ने तरह के होंदे आ, स्टैंडर्ड डाइस, वट इज़ ऑर्डनरी डाइस, एंड जिहड़े स्टैंडर्ड डाइस या ऑर्डनरी डाइस के उत्ते जिहड़े आ वो क्वेश्चन आते आ, उन्हां नूं आपां जिहड़े मेन बेसिकली दो रूल्स के थ्रू आपां सॉल्व कर सकते हैं। सो अगले लैक्चर दे विच आपां इन्हां दे नाल रिलेटेड जिहड़े आ कुछ क्वेश्चन डिस्कस करांगे, एंड कि जिहड़े किस तरह के जिहड़े क्वेश्चन आ वो आ सकते हैं। सो टिल दैन गुड बाय, टेक केयर।